ये है नई ट्रायम्फ स्पीड 400 जिसके अंदर 350 सीसी का इंजन आया है और आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है। आपको इसका थ्रॉटल थोड़ा क्रिस्प फील होगा। अब चलते हैं 400 सीसी वाली स्पीड 400 पे। ओजी स्पीड 400 का एग्जॉस्ट नोट इंजन की आवाज़ की ये कैसी आवाज़ करती है भाई। अभी हम दोनों ही बाइक्स को साथ में टेस्ट करके आ रहे हैं। वैसे कशिश भाई की बाइक अच्छे खासे किलोमीटर चल चुकी है। ये है आपकी 32,374 किलोमीटर।